बताओ याद है तुमको वो जब दिल को चुराया था। चुराई चीज को तुमने खुदा का घर बनाया था। वो जब कहते थे मेरा नाम तुम तस्बीह में पढ़ते हो। मोहब्बत की नमाजों को कज़ा करने से डरते हो। मगर अब याद आता है वो बातें थी महज बातें। तेरी आंखों के दरिया का उतरना भी जरूरी था। मोहब्बत भी जरूरी थी, बिछड़ना भी जरूरी था। जरूरी था कि दोनों तवाफ़े आरज़ू करते, मगर इन आरज़ुओं का बिछड़ना भी जरूरी था।